कभी कभी पंप बहुत जोर से आवाज करने लगता है, जिसका कारण होता है कि कपलिंग के अंदर लगी रबड़ का कट जाना। अगर कपलिंग के अंदर लगी रबड़ कट जाएगी तो हमारा पंप बहुत जोरों से आवाज करने लगेगा। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, रबड़ को चेंज करना होगा। कपलिंग की रबड़ को चेंज करने के लिए सबसे पहले हमें कपलिंग के ऊपर लगी सेफ्टी जाली को खोलना होगा। सेफ्टी जाली खुल जाने के बाद हम मोटर में लगे 3 बोल्ट को खोल लेंगे। तीनों बोल्ट के खुलने के बाद हम मोटर को खींचकर निकाल देंगे और कपलिंग के अंदर लगी रबड़ जो कि कट चुकी है उसको निकाल देंगे। उसकी जगह नई रबड़ को लगा देंगे और रबड़ को लगाते वक्त हमें यह ध्यान रखना है कि कपलिंग सही तरीके से मैच हो। अगर नहीं होगी तो हमारी रबड़ फिर दोबारा से कट सकती है। मोटर को फिट करते समय हमें ये ध्यान देना है कि हमने कपलिंग के ऊपर एक निशान लगाए हुए हैं। वो दोनों निशान जो वैक्यूम पंप और मोटर के आपस में मैच करने चाहिए, उसको एक जगह पे ले आएंगे और मोटर को खिसका के हम आगे की तरफ लगा देंगे। साथ ही ये भी ध्यान रखें कि दोनों कपलिंग, मोटर और वैक्यूम पंप की जो कपलिंग है आपस में पैरेलल हो, एक सिराई में हो, वरना पंप आवाज करेगा और हमारी कपलिंग टूट सकती है। कपलिंग लग जाने के बाद हम मोटर के तीनों बोल्ट को अच्छी तरीके से कस देंगे। इसके बाद कपलिंग की सेफ्टी जाली को लगा देंगे ताकि चलते वक्त हमारा इसमें हाथ वगैरह ना आ जाए, कोई एक्सीडेंट ना हो जाए। अब हमारा पंप इस्तेमाल के लिए तैयार है।